पुलिस अंकल, इस पॉलिथीन में क्या है? पता नहीं चिंटू बेटा, चलो इसे खोल कर देते हैं। अरे ये क्या, ये तो एक सांप है। रुको बेटा, इसे मैं अभी पकड़ता हूँ। पकड़ लिया। चलो अब इस पॉलिथीन में देता हूँ, यहाँ पे क्या छिपा हुआ है। अरे इसमें तो टॉफी है। अंकल क्या मैं टॉफी ले सकती हूँ? हाँ बेटा, तुम ये वाले टॉफी खा सकते हो। मैं अगली पॉलिथीन में देता हूँ क्या है। छोटे लड़की, क्या तुम्हें पता है इस पॉलिथीन में क्या है? हाँ अंकल, मैंने इसमें चोर को जाते हुए देखा था। अरे बहुत अच्छे, मैं उसी चोर को ढूंढने तो यहाँ पे आया था। चलो उसको पकड़ते हैं। लेकिन वो देखने से पहले दोस्तों, तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दबा दो। अरे ये क्या, मैं